अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हेलो दोस्तों, इट्स मी मोहम्मद हुसैन और मेरा मिनी व्लॉग में आप लोग का खुशामदीन। तो आज हम लोग एक अजब ही टाइप का प्रॉब्लम में आए हुए हैं। जो टेक्नीशियन भाई को डक्टेबल एसी का काम करते हैं, अगर उनको ये नॉलेज होगा तो थोड़ा बताइएगा, क्योंकि हम लोग बहुत कंफ्यूज हुए थे इस मशीन का काम करने में। क्या हो रहा है, ये कैरियर का 8 टन का डक्टेबल एसी है। ये एसी जब इंस्टॉल हुआ था तब एकदम साइलेंटली चल रहा था, सब कुछ सही चल रहा था। उसके 1 साल के बाद में इस एसी में कंप्लेन आ गया था, नॉइज़ का प्रॉब्लम था, जो आप लोगों ने वीडियो के पहले में नॉइज़ सुना है और मैं आगे भी आप लोगों को सुनाऊंगा। और इसका प्रॉब्लम क्या हो रहा है, जब ये मशीन पूरा पैक है तब बहुत आवाज़ आ रहा है। मतलब ये ट्रे वगैरह नीचे का पूरा सब कुछ बॉडी वगैरह लगा हुआ है, तब एकदम गंदा आवाज़ आ रहा है, हमिंग साउंड आ रहा है, क्या ऐसा करके साउंड आ रहा है। और जब इसको खोल रहे हैं, जब वाटर ट्रे नीचे खोल रहे हैं तो वो आवाज़ ख़त्म हो जा रहा है। तो ये हम लोग ये प्रॉब्लम में 3.5-4 साल हो गया। काफ़ी कुछ हमारे बड़े टेक्नीशियन, हमारे सीनियर लोग सब कुछ दिमाग लगा करके देख लिए, नहीं हुआ। तो एट दी एंड आज मुझको मेहताब भैया भेजे और भेज करके मुझको बोले देखो अगर तुम वहाँ पे ठीक कर सकते हो तो करना, वरना मोटर खोलना। ये देखिए मैं मैं पूरा खोल के दिखा रहा हूँ। देखिए तो बोलना चाह रहा हूँ, पूरा बॉडी में खोल के एक बार आपको रन करके दिखाऊंगा, तभी आप समझेंगे। मैं आपको आगे बताता हूँ, जुड़े रहिए वीडियो में। आप लोगों को ये साउंड समझ में आया होगा, ये साउंड सुनाई दिया होगा। मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ वो चीज़ आप लोग समझे होंगे। तो भाई आप लोग को अगर कोई आइडिया है तो मुझको बताइए, क्योंकि मुझको लग रहा है कि ये कहीं पे कुछ बॉडी, कहीं पे कुछ हो रहा है। ये तो अब जा करके अच्छे से देखेंगे तभी समझ में आएगा। बट हमारे ओनर जो है मेहताब भैया, उन्होंने कहा था कि तुम एक बार मोटर खोल करके लेके आओ, क्योंकि पहले भी इसका मोटर का ही, हमारे जो सीनियर जो टेक्नीशियन उन्होंने कहा था कि मोटर का इशू है, तो उन्होंने मोटर खोलने बोला था। बट क्योंकि उस वक्त नया नया था तो इसलिए नहीं खोले थे। इवन कंपनी वाला लोग भी आकर के चेक करके गया था, वो लोग भी बोल रहा मशीन सही चल रहा है। वो लोग के सामने उतना आवाज़ नहीं आ रहा था। ये जैसे जैसे पुराना होता गया, आवाज़ का समस्या जो है ये बढ़ता गया। लेकिन अब इनका नाइट में काम चलेगा तो ये नाइट में डिस्टर्ब होगा काफ़ी, तो इन लोगों को काम इन्हीं कराना ही है। तो इसीलिए हम लोग इसको खोल रहे हैं दोस्तों। तो अगर आप लोग में से किसी को कुछ मालूम है ये क्यों हो रहा है या इसका क्या सॉल्यूशन है बताइए। हम लोगों के पास 1-2 दिमाग है, बट वो बाद में लगाएंगे। पहले अपने खोल के मोटर वाले से ले आकर के चेक करवाते हैं कि मोटर में कुछ इशू है या नहीं है। तो चलिए इसका क्या होता है आगे ये जानने के लिए मेरे पेज को फॉलो कर लीजिए, और ऐसे ही एसी से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए मुझको फॉलो कर लीजिए। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने अम्मी अब्बू का ख्याल रखिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। टाटा।